वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत ही खुश होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिंजर टी की, जो कि खांसी के लिए, जिनका गला बहुत ज़्यादा पका हुआ है उसके लिए बेस्ट है। तो जिंजर टी बनाने के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो है पानी, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी इलायची, सब्ज़ इलायची, 2 हमें लौंग चाहिए, 1 चुटकी यानी 1 पंच हमें चाहिए हल्दी और 1 इंच का टुकड़ा हमें चाहिए अदरक का और साथ में चाहिए हनी। हमने अदरक को छील के 1 इंच का टुकड़ा, उसको छील के बस थोड़ा सा कूटना है ताकि जो उसका वो पीसेस में डिवाइड हो जाए और उसका जो असर है ना वो अच्छी तरह से बन जाए। तो चलिए इसकी मेकिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैन में 1 गिलास पानी डालेंगे। अब इसमें हम सारी तमाम चीज़ें शामिल कर देंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने अदरक को किस तरह कूटा है, ठीक है। ये सब कुछ इसमें शामिल कर देंगे। अब इसको उबाल आने तक के लिए पकने देंगे। ये देखें, इसको अच्छे से बॉयल आना शुरू हो गया है। 2 से 3 मिनट हम इसको मजीद इसी तरह से पकाएंगे और फिर इसको उतारेंगे। बहुत ही अच्छी ये टी है, आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा। जिन लोगों को गले में खराश है, बात करते बार बार करके गला साफ करना पड़ता है, या खांसी बहुत ज़्यादा आई है, खुश्क खांसी है या रेशे वाली खांसी है, वो लोग इसको लाजमी ट्राई करें। उनको बहुत ही ज़्यादा इससे फ़र्क रहेगा। 1 कप सुबह पिएँ और 1 कप रात को सोने से पहले पिएँ। तो चलें, 2 से 3 मिनट हो गए हैं, अब हम इसको उतार लेते हैं। अब चूल्हा बंद कर देंगे। एक खूबसूरत सा कप ले लेंगे, उसमें 1 टीस्पून हनी शामिल करेंगे। स्ट्रेनर की मदद से इसको छान लेंगे। हनी को मिक्स कर लेंगे। आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा ही इफेक्टिव है। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफ़िज़।